शिव पूजन भाई, आपका फ़ोन बज रहा है। कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। किसी को आपसे ज़रूरी बात करना है, इसलिए आपको कॉल किए हैं। सो कृपया करके जल्दी फ़ोन उठाएं और बात कीजिए। शिव पूजन भाई, आप कहाँ पर बिजी हो? आप क्या कर रहे हो? अगर फ़ोन का आवाज़ सुनाई दे रहा हो तो कृपया करके जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल शिव पूजन भाई, प्लीज़ पिक अप द कॉल।